भारत के 10 ऐसे रेलवे स्टेशन के नाम जिसे सुनने के बाद आप हंसी के मारे लोटपोट हो जाओगे। और लास्ट वाला तो और खतरनाक है। मैं नहीं मानता। नंबर 1 भैसा रेलवे स्टेशन यूपी के आगरा में। नंबर 2 लौंडा जंक्शन कर्नाटक में। नंबर 3 टट्टीखाना रेलवे स्टेशन तेलंगाना में। इतने तेजस्वी लोग हैं हमारे पास। नंबर 4 पनौती रेलवे स्टेशन यूपी में। नंबर 5 कुत्ता रेलवे स्टेशन कर्नाटक में। नंबर 6 दीवाना रेलवे स्टेशन हरियाणा में। नंबर 7 काला बकरा रेलवे स्टेशन। नंबर 8 बाप रेलवे स्टेशन। नंबर 9 भोसरी रेलवे स्टेशन। नंबर 10 साली रेलवे स्टेशन राजस्थान में।